रहता है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग्स। तो गाइस अभी फिलहाल 12 बज रहे हैं सुबह के, तो अभी बारिश लग रही है। किसी शायर का दिल बनके बरसती है बूंदे तुम पे, किसी शायर का दिल बनके बरसती है बूंदे तुम पे। नजारा उफ क्या होता है, गुजरती है जब जुल्फों से। दूर कहीं अब जाओ ना तुम, सुन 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 बरसात की धुन, सुन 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 बरसात की धुन, सुन। दिल में यही एक गम रहता है। गाइस अभी शाम के पूरे 5 बज चुके हैं और अभी हमने चाय भी पी ली है। तो मम्मी तो खेत चली गई है और मैं और डुगू है घर पे। अन्नू भी पता नहीं कहाँ है। गाइस सुबह तो बारिश आ रही थी लेकिन अभी नहीं आ रही है, और लगता है कि दोबारा बारिश आ सकती है। देखो दोबारा से कोहरा लग रहा है। जूम करके दिखाता होगा इसने आपको, ये देखो गाइस अभी हम दूसरी बॉल लेके आ चुके हैं। ये रही गाइस दूसरी बॉल। वो वाली गाइस स्माइली बॉल थी और ये वाली है लेदर की। आज का क्रिकेट यहीं पे ख़त्म होता हुआ। बस इस ब्लॉग में इतना ही। आई होप आपको ये ब्लॉग पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले। तो गाइस मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू।